ड्रोन कैमरे ही फेरे आ गए ना मज़ा ही आ गया। उस्ताद जी मज़ा आता ड्रोन कैमरे में पूरा फेरिया लंदा चढ़ता घुमाया। ये देखिए नाज़रीन, ये आज कितना खूबसूरत मौसम है। लोग खरीदा फरोख्त कर रहे हैं। लोगों को ज़रा पर भी असर नहीं है कि आज कितनी सर्दी है। लोग इंजॉय कर रहे हैं बस मौसम को और अपनी खरीदा फरोख्त कर रहे हैं।